ब्रज की होली का दिव्य रहस्य, राधा कृष्ण के प्रेम रंगों की अद्भुत कथा। नमस्कार दोस्तों, ब्रज की होली केवल एक दिन का उत्सव नहीं बल्कि कई दिनों तक चलने वाली आनंदमयी परंपरा है। जब फाल्गुन शुक्ल पक्ष आरंभ होता है तो पूरा ब्रज रंगों में डूब जाता है। नंदगांव से ग्वालबाल बरसाना की ओर जाते हैं और बरसाना की सखियां लाठियां लेकर उनका स्वागत करती हैं। यह वही परंपरा है जिसे आज लठमार होली के नाम से जाना जाता है। यह सब प्रेम और हंसी ठिठोली का प्रतीक है। इसमें कोई वैर नहीं, केवल आनंद और अपनापन है। वृंदावन के प्रसिद्ध बाके बिहारी मंदिर में जब होली खेली जाती है तो ऐसा प्रतीत होता है मानो स्वयं कृष्ण अपने भक्तों पर रंग बरसा रहे हों। फूलों की होली में जब गुलाब और गेंदे की पंखुड़ियां उड़ती हैं तो वातावरण सुगंधित हो उठता है। भजन कीर्तन की ध्वनि चारों ओर गूंजती है और भक्त झूम उठते हैं। यह होली केवल बाहरी रंगों की नहीं बल्कि आत्मा को रंगने वाली होली है। यहाँ हर कोई एक समान होकर प्रेम के रंग में रंग जाता है और यही ब्रज की होली की सबसे बड़ी विशेषता है। तो बिना देर किए आइए चलते कहानी की ओर। फाल्गुन का महीना था। ब्रजभूमि की हवाओं में एक अद्भुत सुगंध घुल चुकी थी। आम्र मंजरियों की महक, यमुना के तट की शीतलता और ग्वालबालों की हंसी पूरे वातावरण को जीवंत बना रही थी। उसी समय श्रीकृष्ण अपनी बाल लीलाओं से समस्त वृंदावन को आनंदित कर रहे थे। उनका सांवला रूप, मधुर मुस्कान और बांसुरी की तान सबके हृदय को मोहित कर लेती थी। परंतु एक दिन उनके मन में एक बाल सुलभ प्रश्न उठा। उन्होंने अपनी माता यशोदा से पूछा कि राधा इतनी गोरी क्यों है और मैं इतना सांवला क्यों हूँ। यह प्रश्न केवल रंग का नहीं था, यह प्रेम की गहराई का आरंभ था। माता यशोदा ने स्नेहपूर्वक मुस्कुराते हुए कहा कि लाला, यदि तुम्हें राधा का रंग भाता है तो तुम भी उनके गालों पर रंग लगा दो। यह सुनते ही कृष्ण की आंखों में शरारत की चमक आ गई। अगले ही दिन वे अपने सखाओं के साथ बरसाना की ओर चल पड़े, जहां राधा अपनी सखियों संग फागुन के गीत गा रही थी। जैसे ही कृष्ण ने चुपके से आकर राधा के गालों पर गुलाल लगाया, पूरा वातावरण हंसी और उल्लास से भर गया। राधा ने भी बिना देर किए कृष्ण को रंगों से सराबोर कर दिया। उस क्षण केवल दो आत्माओं का मिलन नहीं हुआ बल्कि प्रेम का वह रंग फैला जिसने पूरे ब्रज को एक सूत्र में बांध दिया। ग्वालबाल ढोलक की थाप पर नाच उठे, सखियां फाग गाने लगीं, वृंदावन की गलियों में अबीर गुलाल उड़ने लगा। ऐसा प्रतीत हुआ मानो स्वयं प्रकृति भी इस दिव्य लीला में सहभागी बन गई हो। यमुना की लहरें भी जैसे ताल दे रही थीं। पेड़ों पर बैठे पपीहे और कोयल अपनी धुन में राग छेड़ रहे थे। यह केवल खेल नहीं था, यह उस प्रेम की अभिव्यक्ति थी जो भेद मिटा देता है। कृष्ण का सांवला रंग और राधा का गौर वर्ण जब एक दूसरे में घुल गया तो यह संदेश दे गया कि प्रेम में कोई ऊंच नीच नहीं, कोई भेद नहीं। यही से ब्रज की होली का आरंभ माना जाता है। धीरे धीरे यह परंपरा पूरे ब्रज में फैल गई। नंदगांव से ग्वाल जब बरसाना आते तो सखियां उनका मार्ग रोक लेती, हंसी ठिठोली होती, रंगों की बौछार होती और वातावरण आनंद से भर जाता। मंदिरों में भजन गूंजने लगे, राधे राधे की ध्वनि हर गली में सुनाई देने लगी। यह होली केवल रंगों की नहीं बल्कि आत्मा के मिलन की थी, प्रेम की थी, भक्ति की थी। और इसी दिव्य आरंभ ने ब्रज की होली को संसार में अद्वितीय बना दिया। समय बीतता गया और ब्रज की यह रंगलीला और भी व्यापक होती गई। जब फाल्गुन शुक्ल पक्ष की नवमी से पूर्णिमा तक का समय आता तो पूरा ब्रज उत्सव में डूब जाता। बरसाना की गलियों में सखियां लाठियां लेकर तैयार रहतीं और नंदगांव के ग्वाल ढाल लेकर आते। यह परंपरा केवल हंसी मजाक नहीं थी बल्कि उस प्राचीन लीला की स्मृति थी जब राधा ने कृष्ण को छेड़ते हुए प्रतीकात्मक रूप से पराजित किया था। इसीलिए आज भी लठमार होली में स्त्रियां पुरुषों को प्रेम पूर्वक लाठियों से मारती हैं और पुरुष ढाल से बचते हैं। यह दृश्य देखने हजारों भक्त दूर दूर से आते हैं। मंदिरों में विशेष सजावट होती है। विशेषकर वृंदावन के प्रसिद्ध बाके बिहारी मंदिर में जब होली खेली जाती है तो ऐसा लगता है मानो स्वयं कृष्ण अपने भक्तों संग रंग बरसा रहे हों। फूलों की होली में जब गुलाब और गेंदे की पंखुड़ियां उड़ती हैं तो वातावरण सुगंधित हो उठता है, भक्त झूम उठते हैं, कीर्तन गूंजने लगता है। आज ब्रज में होली रे रसिया की धुन पर सब नाचते हैं। इस उत्सव में कोई अमीर गरीब नहीं, कोई छोटा बड़ा नहीं, सभी एक समान होकर प्रेम के रंग में रंग जाते हैं। यह वही भावना है जो कृष्ण ने सिखाई थी कि सच्चा प्रेम अहंकार को मिटा देता है। कहा जाता है कि इस दिन स्वयं देवता भी ब्रज में आकर इस उत्सव का आनंद लेते हैं। यमुना के तट पर जब संध्या आरती होती है तो डूबते सूरज की लालिमा और उड़ते गुलाल का संगम ऐसा दृश्य रचता है जो शब्दों में वर्णित नहीं किया जा सकता। ब्रज की होली केवल परंपरा नहीं बल्कि एक जीवित अनुभव है जो हर वर्ष भक्तों के हृदय को उसी प्राचीन प्रेमरस में डुबो देता है।
ब्रज की होली का एक और रहस्य यह है कि यह केवल बाहरी रंगों की नहीं बल्कि आंतरिक शुद्धि की भी होली है। जब भक्त वृंदावन की गलियों में रंग खेलते हैं तो वे अपने भीतर के अहंकार, क्रोध और द्वेष को भी जला देते हैं। होलिका दहन की रात को जब अग्नि प्रज्वलित होती है तो यह प्रतीक होता है बुराई के अंत का और भक्ति की विजय का। अगले दिन धुलंडी पर रंगों का उत्सव उस विजय का उत्सव है। ब्रज में यह विश्वास है कि जो भी सच्चे मन से होली के दिन कृष्ण का स्मरण करता है उसके जीवन में प्रेम और आनंद का संचार होता है। राधा कृष्ण की रासलीला का मंचन इस समय विशेष रूप से किया जाता है। बाल कलाकार जब राधा और कृष्ण का रूप धारण करते हैं तो दर्शक भाव विभोर हो जाते हैं। ऐसा प्रतीत होता है मानो समय रुक गया हो और हम द्वापर युग में पहुंच गए हों। फाल्गुन की ठंडी हवा में उड़ते गुलाल के बीच जब बांसुरी की धुन सुनाई देती है तो हर हृदय झूम उठता है। यह केवल त्योहार नहीं बल्कि ब्रजवासियों की आत्मा है। यही कारण है कि ब्रज की होली विश्व प्रसिद्ध है और हर वर्ष लाखों लोग इसे देखने आते हैं। यहाँ की होली में जो अपनापन है वह कहीं और नहीं मिलता। अंततः ब्रज की होली हमें यह सिखाती है कि जीवन का सच्चा रंग प्रेम है। जब तक मन में द्वेष है तब तक जीवन फीका है, पर जैसे ही हम कृष्ण की भक्ति और राधा के समर्पण को अपनाते हैं हमारा जीवन भी रंगों से भर उठता है। ब्रज में होली केवल एक उत्सव नहीं बल्कि एक साधना है। यहाँ रंग लगाना आशीर्वाद माना जाता है, किसी के चरणों में गुलाल अर्पित करना सम्मान का प्रतीक है। जब पूर्णिमा की रात को आकाश में चांद खिलता है और ब्रज की धरती पर रंगों की चादर बिछी होती है तो ऐसा लगता है मानो स्वयं भगवान इस भूमि को आशीष दे रहे हों। ब्रज की होली की यह परंपरा सदियों से चली आ रही है और आने वाली पीढ़ियां भी इसे उसी श्रद्धा और उत्साह से मनाती रहेंगी, क्योंकि यह केवल इतिहास नहीं बल्कि जीवंत आस्था है। प्रेम की वह अमिट छाप है जो समय के साथ और भी गहरी होती जाती है। और जब भी फाल्गुन आएगा ब्रज की गलियों में फिर से वही स्वर गूंजेगा, राधे राधे, और रंगों की बौछार के साथ प्रेम की यह अनंत कथा फिर से जीवित हो उठेगी। ब्रज की होली प्रेम, भक्ति और आनंद का दिव्य उत्सव है, जहाँ राधा कृष्ण की मधुर लीलाएं हर हृदय को रंग देती हैं। अहंकार मिटता है, आत्मा पवित्र होती है और जीवन सच्चे प्रेम के रंगों से सराबोर होकर आनंदमय बन जाता है। जय श्री राधे कृष्ण।